गले या फिर सीने में बलगम है, खाँसी होती है, तो इसे घर बैठे-बैठे आप किस तरीके से ठीक कर सकते हैं? अदरक का इस्तेमाल करके। अदरक के अंदर एंटी इन्फ्लेमेटरी प्रॉपर्टीज़ होती हैं, जो आपके गले की सोज़िश को कम करती हैं और आसानी से आपका बलगम बाहर आता है। इसके अलावा इसका जो वार्म्थ यानी कि गर्म होना, अदरक गर्म होती है, तो इससे भी आपको अच्छा फ़ील होता है और खाँसी आपकी जल्दी ठीक होती है। और जिंजर इन्फ्लुएंस करती है कि जल्दी से आपका बलगम बाहर आए और आपकी ये परेशानी दूर हो जाए। इसके अलावा एक ऐसी होम्योपैथिक मेडिसिन है जो आसानी से आपके बलगम को बाहर कर देती है, जिसका नाम है सिलिशिया 200। लेकिन कोई भी मेडिसिन डॉक्टर की प्रिस्क्रिप्शन के बगैर इस्तेमाल नहीं की जा सकती। फॉर अपॉइंटमेंट इस नंबर पर रब्ता करें।